ये लड़की डूब जाती है पानी में, अपने बच्चे को इस शेरनी को दे देती है। ये शेरनी उसका पालन पोषण करता है और ये बारिश से भी उसको बचाती है। तब ये शेरनी एक घर के पास जाती है, वहाँ का आदमी इसको देख लेता है, तभी उसको मार देता है, मार के भगा देता है। वो बहुत ज़्यादा जख्मी हो जाती है और बच्चे को अपने पास रख लेता है। शेरनी को काफ़ी ज़्यादा चोट लग जाता है, तभी उसको खाने के लिए सुअर आ जाते हैं, तभी शेर उनको वहाँ से मार के भगा देता है। अब शेरनी को एक अच्छा दोस्त भी मिल गया था। तभी इनके साथ जो होता आप लोगों ने कभी नहीं सोचा होगा। तभी इस जंगल में दो लोग आते हैं, गोली चला देते हैं।